हाय फ्रेंड्स, आपको और आपकी फैमिली को मेरी ओर से नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम मैथमेटिकल एनालिसिस ऑफ कॉमन इमीटर एम्पलीफायर यूजिंग एच पैरामीटर। आज हम एच पैरामीटर की सहायता से कॉमन इमीटर एम्पलीफायर का एनालिसिस करेंगे। इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का हमने स्ट्रक्चर, वर्किंग, एनालिसिस पर डिस्कस किया था और ये भी जाना था कि कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का वाइडली यूज क्यों करते हैं, ज़्यादा यूज क्यों करते हैं, और उसमें इस पर भी डिस्कस किया था कि कॉमन इमीटर एम्पलीफायर का हम यूज करंट एम्पलीफायर में करते हैं। तो मेरी एडवाइस यही रहेगी, आप इस वीडियो को देखने से पूर्व आप कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर को जरूर देख लें, जो आपको आई बटन पे लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो में हम एच पैरामीटर द्वारा एनालिसिस करेंगे। ओके, तो हम इसका हाइब्रिड इक्विवेलेंट सर्किट ऑफ कॉमन इमीटर एम्पलीफायर का बनाएंगे, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में कॉमन बेस हो, कॉमन इमीटर हो, कॉमन कलेक्टर हो, एम्पलीफायर के इक्विवेलेंट हाइब्रिड इक्विवेलेंट सर्किट आप कितने आसान तरीका से बना सकते थे, उसमें मैंने बहुत टिप्स बताए थे, लेकिन वो भी आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगी। लेकिन मैं इसमें इसको शॉर्ट फॉर्म में बता देता हूँ। आप हाइब्रिड इक्विवेलेंट सर्किट किसी भी कॉन्फ़िगरेशन के एम्पलीफायर का किस प्रकार से बना सकते हैं। सबसे पहले जब आपने एच पैरामीटर जाना था, तो जब आप एच पैरामीटर 4 होते हैं तो उसमें दो क्वांटिटी थी, जो V1 और I2, ये हमारी इंडिपेंडेंट वेरिएबल थे। ओके, जो I1 और V2 था ये हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल थे, ये डिपेंडेंट वेरिएबल थे। ओके, तो जो हमारा जैसे जो V1 फंक्शन था वो किसका, I1 और V2 पर डिपेंड था, इसी प्रकार से I2। जब हम एच पैरामीटर, ये हमने टॉपिक जाना था, तो कुछ इस प्रकार से, तो इससे हमें इनका हम पार्शियल डिफरेंशिएशन कर देंगे, तो हमें टू हाइब्रिड सर्किट के लिए हाइब्रिड इक्वेशन प्राप्त होंगे। क्या, V1 इक्वल एच आई I1 एच आर V2 और I2 इक्वल एच एफ V2 प्लस एच ओ V2, सॉरी इधर I1 आएगा। इस प्रकार से I क्या है, ये इनपुट इम्पीडेंस है, और HR क्या है, रिवर्स वोल्टेज गेन है, और HF है फॉरवर्ड करंट गेन, और HO है आउटपुट एडमिटेंस। ओके, तो इधर हमने जी बस आप इसी की हेल्प से आपको फिगर बनाना है, बहुत आसान होगा। ओके, नहीं कंस्टिट्यूएंट वो हाइब्रिड इक्विवेलेंट सर्किट का ही फिगर नहीं बना पाता है। तो आप सबसे पहले इन जो हमारे टू हाइब्रिड इक्वेशन है इसको लिख लीजिएगा, चाहे आप कॉमन इमीटर के लिए करिएगा, कॉमन बेस के लिए, चाहे कॉमन कलेक्टर के लिए, आप इतना लिख लेंगे बस। फिर ये देखना किस कॉन्फ़िगरेशन एम्पलीफायर है, कॉमन इमीटर, तो इस कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर का फिगर क्या होता है, इस प्रकार से इमीटर टर्मिनल को आउटपुट इनपुट सर्किट में कॉमन रखते हैं। इस प्रकार से जी हमारा बेस है, ये इमीटर है, ये कलेक्टर है, ये इनपुट सर्किट होगा, ये आउटपुट सर्किट होगा। तो बस आप इधर से जान जाएंगे V1 क्या होगा, बेस वोल्टेज होगा। ओके, I1 क्या होगा, IB बेस करंट, और इधर V2 क्या होगा, कलेक्टर करंट, और I2 क्या होगा, कलेक्टर करंट, ये कलेक्टर वोल्टेज। ओके, नहीं मेरी एक ट्रिक थी, वो भी प्रीवियस वीडियोज में है, वो भी आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगी। 12/2 जो चीज़ कॉमन होती है उसको छोड़ दिया जाता है, जैसे इमीटर कॉमन है, इसको छोड़ दो। अगर आपको जे वाला नहीं ट्रांजिस्टर का फिगर नहीं बनाना तो आप इस प्रकार से, तो 12/E कॉमन है, तो BC मतलब 1 की जगह बेस रखना, 2 की जगह कलेक्टर, इसमें वही तो किया है हमने, ये मेरी ट्रिक है। ओके, तो आप इसकी सहायता से फिगर बनाएंगे। आपको ये कुछ नहीं करना है, जी दिमाग में इतना सेटअप करना है जी, टू इक्वेशन जो एच पैरामीटर के थे, V1 इक्वल एच आई I1 प्लस एच आर V2 और I2 इक्वल एच एफ I1 प्लस एच ओ V2। ये तो कॉमन इमीटर के लिए था, तो मैंने आपको बता दिया। कॉमन इमीटर में आप जानते हैं इनपुट सर्किट में बेस होता है, आउटपुट सर्किट में
कलेक्टर होता है। तो बस आप तो इसमें इक्वेशन क्या फाइंड हो जाएगा, बी वी इक्वल एच आई वी, जो कॉमन होता है उसको बेस में लिख दिया जाता है, आई वन आई वी होगा प्लस एच आर ई, कॉमन इमीटर के लिए कर रहे हैं, एच आर ई और बी टू बी सी हो जाएगा। फिर आई टू है तो आई सी इक्वल एच एफ ई, आई वन तो आई वी प्लस एच ओ ई बी सी, इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन सेकेंड। ओके, अब हम इसी की सहायता से फिगर बनाएंगे किरचॉफ लॉ की सहायता से। इसमें आप देख रहे जे भी, इसमें इस क्वांटिटी की यूनिट वोल्ट है, इसकी वोल्ट होगी, इसकी वोल्ट होगी, इसमें एम्पियर, इसकी भी एम्पियर, इसकी भी एम्पियर। ठीक, तो इसमें आप देख रहे, आप ओमला जानते होंगे, ओमला क्या होता है, V इक्वल आई इंटू आर। ओके, तो ये हमारा करंट है, ये क्या है, रेजिस्टेंस है। इसमें इनपुट सर्किट का आगे हम फिगर बनाएंगे। इनपुट सर्किट में एच आई ई हमारा जो रेजिस्टेंस है, इसमें कितनी करंट फ्लो हो रही है, आई वी करंट फ्लो हो रही है। ओके, इसके साथ ये हमारा क्या है, वोल्टेज गेन है। ओके, क्या है हमारा वोल्टेज गेन है। ये वोल्ट हमें इस टर्म की भी यूनिट वोल्ट है, इस टर्म का ही वोल्ट है। ओके, ये इसका भी यूनिट क्या होगा, वोल्ट होगा। तो जिसके साथ ये वोल्ट, ये हमने एच आई रेजिस्टेंस है, इसमें आई धारा बह रही, ये हमारा वोल्टेज सोर्स है, क्या है, वोल्टेज सोर्स। तो इस रेजिस्टेंस के साथ ये वोल्टेज सोर्स सीरीज कॉम्बिनेशन में ऐड है, किसमें है, सीरीज कॉम्बिनेशन में ऐड है। प्लस माइनस ये टर्मिनल है, क्या है, एच आर ई, बी टू मतलब बी सी। ओके, ये हमने इनपुट सर्किट का फिगर बना दिया। ओके, जिसके सिरों पर हम क्या प्राप्त करते हैं, बी बी वोल्टेज, बेस वोल्टेज। ओके, फिर हम इसमें क्या कॉमन है, कौन सा टर्मिनल, उसका हम लेट्स अर्थ से कर देते हैं इमीटर। ओके, ये हमारा इनपुट सर्किट का फिगर, आउटपुट सर्किट का देखेंगे। इसके साथ आप देख रहे जो एच एफ ई आई वी है, जी हमारा क्या है, करंट सोर्स, एच एफ ई आई वी करंट सोर्स के साथ। ओके, आप ये देख रहे हैं, ये वोल्टेज है, तो हमें इधर इसका यूनिट क्या होना चाहिए, एम्पियर होना चाहिए। जब इसका वोल्ट है, V बराबर आई इंटू आर होता है। ओके, तो I बराबर क्या होगा, V इंटू आर। ओके, तो जी V है, जी R है, मतलब 1/R है। 1/R को किसके इक्वल होता है, एडमिटेंस के या कंडक्टेंस के। रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल कंडक्टेंस होता है, चालकता या एडमिटेंस प्रवेशता। ओके, तो इसके साथ जो एडमिटेंस है किस पैरेलल कॉम्बिनेशन में ऐड है। ओके, हमने इधर रेजिस्टेंस दर्शाया 1/HOE, मतलब 1 कंडक्टेंस 1 एडमिटेंस के रेसिप्रोकल को हम रेजिस्टेंस कहते हैं। जो हमारा करंट सोर्सेस के साथ पैरेलल कॉम्बिनेशन पे है, इसके सिरों पर हम क्या प्राप्त करते हैं, आउटपुट वोल्टेज बी सी। ओके, बस ये हमने कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर का फिगर बना लिया। हमें एम्पलीफायर का बनाना है, बस इसके सिरों पर हम इंटरनल रेजिस्टेंस जोड़ देते हैं आर एस, और एक वोल्टेज सोर्स ई एस। ओके, इस प्रकार से ये पॉजिटिव टर्मिनल है, नेगेटिव टर्मिनल। ओके, इसमें लोड रेजिस्टेंस ऐड कर देते हैं, क्या, लोड रेजिस्टेंस आर एल, इस प्रकार से। अब हम इसका एक बार रिपीट कर दे रहे हैं। सबसे पहले आपको करना ये है कि आप एच आई रेजिस्टेंस, जिसमें आई वी धारा बेस करंट बह रही है, जिसके साथ वोल्टेज सोर्स सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो इसके सिरों पर हम आर एस इंटरनल रेजिस्टेंस जोड़ देंगे और वोल्टेज सोर्स। ये हमारा इनपुट सर्किट है बेस, ये आउटपुट सर्किट है कलेक्टर। ठीक, जिसमें आप देख रहे जो हमारा करंट सोर्स है एच एफ ई आई वी, इसके साथ सीरीज कॉम्बिनेशन में 1/HOE जो हमारा रेजिस्टेंस है, इसके साथ सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में है।
जिसमें आईसी धारा कलेक्टर करंट बह रहा। इसके सिर पर हम लोड रेजिस्टेंस ऐड कर देते हैं जिसमें आईएल करंट बह रहा। ओके, इस प्रकार से हमने इसका फिगर बनाया। हमने टू इक्वेशन तो हमारे हो गए हैं। जो हमारा इस लोड रेजिस्टेंस के सिरों पर जो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस प्राप्त हो रहा बी सी इक्वल आई एल इंटू आर एल है। आई एल आई सी की जो डायरेक्शन है करंट की वो कैसी है, अपोजिट है, इसलिए आई एल इक्वल होता है माइनस का आई सी। कितना हो जाएगा, माइनस का आई सी इंटू आर एल। इक्वेशन थर्ड दे देंगे। ओके, अब इक्वेशन 4 आप इसमें देख रहे हैं इनपुट सर्किट में जो हमारा इनपुट सोर्स है वो किसके इक्वल होगा, जो इसमें करंट फ्लो हो रहा आई वी। ओके, आई वी इंटू आर एस प्लस बी वी, तो ई एस इक्वल आई वी इंटू आर एस प्लस का बी वी। तो बी वी इक्वल कितना हो जाएगा, ई एस माइनस का आर वी ई आई वी इंटू आर एस। इक्वेशन 4 दे दिया। आप इन्हीं 4 हाइब्रिड इक्वेशन की हेल्प से करंट गेन, वोल्टेज गेन, पावर गेन और इनपुट इम्पीडेंस और आउटपुट इम्पीडेंस का मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे। ओके, तो अब हम करंट गेन निकालते हैं। क्या निकालते हैं, करंट गेन। तो करंट गेन किसी भी हमें गेन निकालना हो कोई भी, तो आउटपुट अपॉन इनपुट होता है, आउटपुट सिग्नल अपॉन इनपुट सिग्नल। तो करंट गेन निकालना है तो आउटपुट करंट अपॉन इनपुट करंट। ओके, जो करंट गेन का सिंबल होता है एच ए आई होता है। किस कॉन्फ़िगरेशन के लिए है, एमीटर के लिए, तो ए आई ई। आउटपुट करंट कितना है, आई सी, और इनपुट करंट कितना है, आई वी। ओके, आप इक्वेशन में केवल ध्यान दीजिएगा तो किस इक्वेशन में आई सी है, इक्वेशन 2 में। तो फ्रॉम इक्वेशन 2 तो क्या है, आई सी इक्वल एच एफ ई आई वी प्लस एच ओ ई बी सी। ओके, अब हमें ये देख रहे हैं, हमें इस जो हमारा करंट गेन जिसकी हम वैल्यू फाइंड करना वो हमें एच पैरामीटर की टर्म्स में फाइंड करना है। ओके, हमें जो हमारे वेरिएबल हैं आई वी, बी वी, आई सी, बी सी, हमें इनकी वैल्यू चाहिए एच पैरामीटर की टर्म्स में। ओके, हमें आई वी आई सी की आवश्यकता है ना कि बी सी की। तो हम बी सी की वैल्यू कहाँ से, इक्वेशन जो हमारा थर्ड है इससे रख देंगे। तो फ्रॉम इक्वेशन थर्ड तो आ जाएगा आई सी इक्वल एच एफ ई आई वी माइनस का एच ओ ई और आई सी इंटू में आर एल। ओके, हमने इक्वेशन 3 से वैल्यू रख दी, बी सी इक्वल माइनस का आई सी इंटू आर एल। अब आप इसमें कॉमन लीजिए, ले लें, इसको हम ट्रांसलोकेशन कर दिया तो आई सी अब कॉमन हो जाएगा, तो 1 प्लस एच ओ ई आर एल इक्वल एच एफ ई इंटू आई वी। ओके, हमारा इतना आ गया। अब हमें वैल्यू चाहिए आई सी अपॉन आई वी की, तो कितना आ जाएगा, एच एफ ई अपॉन 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर है। ये आई सी अपॉन आई वी हमारा क्या है, ए आई, मतलब करंट गेन है। तो हमने करंट गेन की वैल्यू इस प्रकार से एच पैरामीटर्स की टर्म में फाइंड की। ओके, अब हम फाइंड करेंगे इनपुट इम्पीडेंस। क्या फाइंड करेंगे, इनपुट इम्पीडेंस, निवेशी प्रतिबाधा या इनपुट रेजिस्टेंस। तो हम अब इनपुट इम्पीडेंस, इनपुट रेजिस्टेंस, इसका सिंबल होता आर आई ई। ओके, इनपुट रेजिस्टेंस किस कॉन्फ़िगरेशन के लिए, इमीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए, तो क्या होगा, इनपुट वोल्टेज, तो इनपुट वोल्टेज वी वी है और इनपुट करंट कितना है, आई वी है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं जो हमने हमारे हाइब्रिड इक्वेशन 4 थे, इन हाइब्रिड इक्वेशन 4 में जो वी वी वाला मतलब बेस वोल्टेज वाला कौन सा हाइब्रिड इक्वेशन है, फ्रॉम फर्स्ट। तो
वी वी इक्वल एच आई ई आई वी प्लस का एच आर ई बी सी। अब आप ये देख रहे हमें चाहिए वी वी आई वी और हम इनकी वैल्यू एच पैरामीटर्स की टर्म फाइंड करें तो बी सी की वैल्यू आप इक्वेशन कहाँ से रख देंगे, थर्ड से। तो फ्रॉम इक्वेशन थर्ड बी सी इक्वल कितना माइनस का आई सी इंटू आर एल। आप इसमें वैल्यू पुट कर देंगे तो आ जाएगा हमारा वी वी इक्वल एच आई ई आई वी माइनस का आई सी इंटू आर एल इंटू एच आर ई। ओके, अब हमें वैल्यू चाहिए किसकी, वी वी अपॉन आई वी। तो हम बोथ साइड में आई वी से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, वी वी अपॉन आई वी। हम आई वी से डिवाइड कर दे रहे हैं तो कितना आ जाएगा, एच आई ई माइनस का आई सी अपॉन आई वी इंटू आर एल इंटू एच आर ई। तो आई सी अपॉन आई वी है जी हमारा क्या है, करंट गेन है। क्या है, करंट गेन, इनपुट आउटपुट करंट अपॉन इनपुट करंट। तो हमारा जी क्या है, करंट गेन। तो हम इसमें करंट गेन की वैल्यू पुट कर देंगे। ओके, तो हमारा कितना निकल के आ जाएगा, वी वी अपॉन आई वी हमारा क्या है, इनपुट इम्पीडेंस आर आई ई इक्वल एच आई ई माइनस ये हमारा क्या है, करंट गेन। तो करंट गेन की वैल्यू जो हमने अभी फाइंड की थी, आप करंट गेन की वैल्यू पुट कर दीजिएगा, कितनी है, एच एफ ई अपॉन 1 प्लस एच ओ ई इंटू आर एल और आर एल एच आर ई। तो जी हमने किसकी वैल्यू फाइंड कर ली, इनपुट रेजिस्टेंस की। तो हमने जो इनपुट रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड की है, आप देखिएगा कि एच पैरामीटर्स की टर्म्स में है। ओके, अब हम फाइंड करेंगे वोल्टेज गेन। हम वोल्टेज गेन फाइंड करेंगे तो आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट वोल्टेज, इसको हम डिनोट करते हैं ए वी ई। ओके, वोल्टेज, एडवांटेज ऑफ वोल्टेज किस कॉन्फ़िगरेशन के लिए है, इमीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए, तो सफिक्स में ई लगा दिया जाता है। आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट वोल्टेज। ओके, हमने इसमें ये जाना था जब हमने कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर पर डिस्कस किया था, जो इसमें हम इनपुट सिग्नल देते थे तो उसमें जो आउटपुट सिग्नल प्राप्त होता था आउट ऑफ फेज। ओके, कैसे थे, आउट ऑफ फेज, मतलब विपरीत कला में थे। ओके, तो इसमें जो नेगेटिव चिन्ह है यही इंडिकेट कर रहा कि जो हम इनपुट सिग्नल देते थे, जो आउटपुट सिग्नल प्राप्त होता था, इनकी फेज कैसी होती थी, अपोजिट होती थी। ओके, तो हमारा ए वी ई इक्वल कितना आ जाएगा, आउटपुट वोल्टेज कितना होगा, माइनस तो है आई सी इंटू आर एल अपॉन जो हमारा इनपुट वोल्टेज आई वी इंटू आर एन। ओके, इनपुट वोल्टेज है आई वी इंटू आर आई मतलब इनपुट इम्पीडेंस। ओके, आई सी इंटू आई वी है जी हमारा क्या है, करंट गेन है। तो ए बी ई इक्वल जी हमारा क्या है, करंट गेन ए आई ई। आर एल इंटू आर आई जी हमारा रेजिस्टेंस गेन है। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे। हमने ए आई ई की वैल्यू फाइंड की थी करंट गेन की, एच एफ ई अपॉन 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल। ओके, और हमने आर आई ई हमने इनपुट रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड की थी, एच आई ई माइनस एच एफ ई इंटू एच आर ई इंटू में आर एल अपॉन 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल। इस पर हम इनकी दोनों की वैल्यू इसमें पुट कर देंगे तो आ जाएगा ए वी ई इक्वल माइनस एच एफ ई अपॉन 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल इंटू आर एल अपॉन एच आई ई माइनस एच एफ ई इंटू एच आर ई इंटू में आर एल प्लस 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल। ओके, हम इसमें एलसीएम ले लेंगे, इसको हम सॉल्व कर लेंगे आगे, तो हमारी वैल्यू आ जाएगी वोल्टेज गेन की ए वी ई इक्वल माइनस एच एफ ई इंटू में आर एल। ओके, तो 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल, इसमें जो एलसीएम हो रहा है एलसीएम ले लेंगे, 1 प्लस एच ओ ई इंटू में आर एल। तो कितना आ जाएगा, एच आई ई प्लस
HIE इंटू में RL माइनस HFE HRE इंटू में RL, जिससे ये कैंसिल हो जाएगा। ओके, तो हमारा एट लास्ट क्या बचेगा, माइनस का HFE इंटू में RL अपॉन HIE, इसमें RL का कॉमन हो रहा है, RL का कॉमन ले लेंगे तो कितना बचेगा, HIE HOE माइनस का HFE और HRE। ओके, तो जी हमने इसकी वैल्यू फाइंड कर ली, किसकी, वोल्टेज गेन की। माइनस का HFE इंटू RL, HIE प्लस RL का कॉमन ले लिया, HIE इंटू HOE माइनस HFE इंटू HRE। ओके, ये हमने वोल्टेज गेन की वैल्यू फाइंड की, जो ग्रेटर देन 1 होता था, करंट भी ग्रेटर देन 1 होता था। ओके, अब हम वैल्यू फाइंड करेंगे पावर गेन की। तो पावर गेन इक्वल होता है वोल्टेज गेन इंटू करंट गेन, इसका सिंबल होता है APE। ओके, पावर ऑफ एडवांटेज ऑफ पावर मीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए तो सफिक्स में ही लगा दिया, क्या होता है, वोल्टेज गेन का मॉड इंटू करंट गेन का मॉड। ओके, इसका मॉड लिया जाता है। ओके, ये वोल्टेज गेन मॉड है तो प्लस हो जाएगा HFE इंटू में RL अपॉन HIE प्लस का RL HIE इंटू में HOE माइनस HFE HRE। ओके, अब करंट गेन, तो हमने करंट गेन की वैल्यू कभी लिख HFE अपॉन 1 प्लस HOE इंटू में RL, बस इसका आप मल्टी कर दीजिए तो आपने पावर गेन की वैल्यू फाइंड कर ली, कितनी, H² इंटू में RL और 1 प्लस HOE इंटू में RL HIE प्लस RL का कॉमन तो कितना, HIE HOE माइनस HRE HFE, इस प्रकार से। ओके, तो यह किसकी वैल्यू है, पावर गेन की, H² इंटू RL अपॉन 1 प्लस HOE इंटू RL इंटू HIE प्लस RL ब्रैकेट HIE इंटू HOE माइनस HRE इंटू HFE। ओके, तो हमने पावर गेन की वैल्यू H पैरामीटर्स के टर्म में फाइंड की। अब हम आउटपुट रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड करेंगे। अब हम आउटपुट रेजिस्टेंस, तो आउटपुट रेजिस्टेंस को डिनोट करते हैं ROE, आउटपुट रेजिस्टेंस किस कॉन्फ़िगरेशन के लिए, मीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए, तो इसका सिंबल ROE होता है आउटपुट वोल्टेज BC अपॉन आउटपुट करंट IC। ओके, तो हम BC IC की वैल्यू H पैरामीटर्स की टर्म में फाइंड करेंगे। इसमें जो हमारा निवेशी इनपुट सिग्नल स्रोत है ES, उसको हम इंटरनल रेजिस्टेंस RS द्वारा हम इसको रिप्लेस कर देते हैं, तथा जो लोड रेजिस्टेंस है RL, उसको हम, जो हमारा वोल्टेज स्रोत BC था, उससे हम इसको रिप्लेस कर देते हैं। जो इनपुट सिग्नल स्रोत है, इसको हम इंटरनल जो हमारा रेजिस्टेंस के द्वारा इसको रिप्लेस कर दिया जाता है। जो लोड रेजिस्टेंस है RL, इसको हम वोल्टेज सोर्स है, इससे हम रिप्लेस कर देते हैं। ओके, तो हम इसमें वो कंडीशन अप्लाई करेंगे, देन हमारा जो यस होता है वो कैसा होता है, वोल्टेज सोर्स 0। ओके, तो आप इसकी वैल्यू इक्वेशन 4 में पुट कर दें तो कितना आ जाएगा, BB इक्वल 0 माइनस का IV इंटू में RS। ओके, तो हमारा निकल के आ जाएगा BB इक्वल माइनस का IV इंटू में RS। ओके, अब आप इसमें जो इक्वेशन 2 था, आप इक्वेशन 2 में क्या था हमारा, इक्वेशन फर्स्ट में BB की वैल्यू पुट कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, जब आप इक्वेशन इसको 1 में पुट कर देंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का IV इंटू में RS इक्वल HIE इंटू में IV प्लस का HRE इंटू में BC। ओके, इधर से हम IV की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा,
माइनस का एच आर ई इंटू में बी सी इक्वल में आई कॉमन, तो एच आई प्लस में आर एस। तो आई वी की बेस करंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का एच आर ई इंटू में बी सी अपॉन एच आई ई प्लस का आर एस। ओके, हमने इसकी वैल्यू फाइंड कर ली। अब हम इक्वेशन 2 लेंगे। इक्वेशन 2 में हमें वैल्यू निकालना बी सी अपॉन आई सी। तो इसमें आप आई वी की वैल्यू पुट कर देंगे, बी सी की टर्म में है तो बी सी कॉमन हो जाएगा, बी सी अपॉन आई सी आप वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो फ्रॉम इक्वेशन सेकेंड कितना हो जाएगा, आई सी इक्वल एच एफ ई आई वी प्लस का एच ओ ई इंटू में बी सी। आप बी सी की वैल्यू पुट कर दें, बी सी की वैल्यू जब आप पुट कर देंगे तब हमारा निकल के आ जाएगा आई सी इक्वल एच एफ ई इंटू में आई वी प्लस एच ओ ई माइनस का एच आर ई बी सी अपॉन एच आई ई प्लस का आर एस। ओके, इसमें आप देख रहे, आप इसको ट्रांसलोकेशन कर देंगे तो इसमें आई सी कॉमन हो जाएगा। ओके, सॉरी, हमें आई वी की वैल्यू पुट करनी थी इक्वेशन 2 में। ओके, तो आप आई वी की जगह इसकी वैल्यू पुट कीजिएगा माइनस का एच आर ई इंटू बी सी अपॉन एच आई प्लस आर एस। तो हमें आई वी की जगह वैल्यू पुट करना है और बी सी की जगह बी सी। तो आप इसमें देख रहे हैं बी सी कॉमन हो जाएगा, तो आई सी इक्वल आ जाएगा, जब बी सी का कॉमन ले लेंगे तो एच ओ ई माइनस का एच एफ ई इंटू में एच आर ई अपॉन एच आई ई प्लस में आर एस। ओके, तो हमने किसका कॉमन ले लिया, बी सी की। हमें वैल्यू किसकी चाहिए, बी सी अपॉन आई सी। तो हमारा आउटपुट वोल्टेज है बी सी अपॉन आई सी के इक्वल है, तो आप बी सी अपॉन आई सी। ओके, तो हमारी क्या है, आर ओ ई आउटपुट वोल्टेज। ओके, तो कितना आ जाएगा, 1 अपॉन में एच ओ ई माइनस एच एफ ई इंटू में एच आर ई अपॉन 1 प्लस एच आई ई प्लस में आर एस। तो जी हमारी किसकी वैल्यू फाइंड हो गई, आउटपुट रेजिस्टेंस, आउटपुट इम्पीडेंस। इसको आप सॉल्व करना चाहते हैं तो आप सॉल्व भी कर सकते हैं आगे। तो आ जाएगा आर ओ ई आउटपुट रेजिस्टेंस एच आई ई प्लस में आर एस अपॉन एच ओ ई और एच आई ई प्लस में आर एस माइनस का एच एफ ई इंटू में एच आर ई। ओके, इस प्रकार से हमने वैल्यू फाइंड की आउटपुट रेजिस्टेंस की। ओके, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें, और चैनल में नए हों तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे कॉमन कलेक्टर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर। इसका हम करेंगे वर्किंग स्ट्रक्चर एनालिसिस, मैथमेटिकल एनालिसिस यूजिंग एच पैरामीटर। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद।